जिस दिन मैं अपने गोल ते पहुंच जाना है ना, जिस दिन मैं अपनी कामयाबी दी मंजिल ते पहुंच जाना है, तो मैं हर उस बंदे नू सामने लैके आना है, हर उस बंदे नू जिसने मेरी जिंदगी दे अंदर अहम किरदार अदा किया है, जिस दियां मेरे ते नेकियां ने, चाहे वो बोलते ने नहीं बोलते, जिथे भी है ने, मौला खुश रखे उन्होंने। हर उस बंदे का शुक्रिया अदा करना है। असी एहसान फरामोश नहीं हाँ, असा नेकियां संभाल के रखियां ने। इंशाअल्लाह वक्त दूर नहीं कि सब का शुक्रिया अदा किया जाएगा, इंशाअल्लाह।